बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। मैं हूं हकीम अब्दुल बासित। आज हम बात करेंगे नींद में मुख्तलिफ और अजीब किस्म की आवाज़ें खर्राटों पर। लेकिन उससे पहले जिन्होंने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उनसे रिक्वेस्ट है कि वो चैनल सब्सक्राइब करें ताकि हर नई आने वाली इंफॉर्मेशन वन बाय वन आपको बर वक्त मिल सके। जज़ाकल्लाह। खर्राटे क्यों आते हैं? बुनियादी वजूहात है उसकी। पहले उसमें यह है जब नींद के दौरान हलक के सेल्स पुरसुकून हो जाए, जिससे गले में हवा का दबाव बढ़ जाता है। हवा पे दबाव आ जाता है, मुतासर हो जाता है, तो उसकी वजह से अजीब व किस्म के आवाजें शुरू हो जाती है। वो जो बंदा सोया रहता है उसे तो पता नहीं चलता कि ये क्या होता है, लेकिन पूरे घर वाले, वो कमरे वाले तो होते होते लेकिन उसके अलावा पूरे घर वाले उससे डिस्टर्ब होते हैं। कभी कभार तो ऐसे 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 आवाज आते हैं जैसे बंदा ट्रैक्टर चला रहा होता है। शदीद किस्म की आवाजें होती है। इसके फिर कुछ दीगर भी वजूहात है। जब आपका वजन बढ़ जाता है, वजन बहुत ज्यादा हो जाता है, फैट्स बढ़ जाती है बॉडी में, तो उसकी वजह से भी खराटों वो आवाजें शुरू हो जाती है बॉडी में। उसके अलावा अगर नाक, मुंह या हलक के साख में कुछ मसाइल आ जाए, कभी कभार ऐसे होता है कि नाक की हड्डी टेढ़ी होती है या गोश होता है, उसकी वजह से भी खराटे होते हैं। ये कुछ इसकी बुनियादी वजूहात है। फिर हम इससे निजात कैसे पा सकते हैं? कुछ नेचुरल तरीके हैं, घरेलू तरीके हैं कि वो उनको अपना के हम इससे निजात पा सकते हैं। उसमें बुनियादी तौर पर पहला जो है वो है दाएं या बाएं करवट पे सोना। जब आप दाएं या बाएं करवट पे सोने की कोशिश करेंगे तो उससे ये होगा कि आपकी सांस जो है उस पर हवा पे दबाव नहीं होगा और वो आप खुले से ले सकेंगे, तो उस वजह से आपके जो खराटे हैं वो इंशाल्लाह वो नहीं आएंगे। दूसरा जिसमें है मुनासिब नींद। मुनासिब नींद से मुराद ये, कभी कभार ऐसे होता है कि हम हमारी नींद की कमी होती है। हमें नींद जितनी हमारी बॉडी को चाहिए तो रोजाना कम से कम 6 से 7 घंटे हम वो करते नहीं है, और फिर एकदम जब आप सो जाते हैं तो उससे भी खर्राटों की आवाजें शुरू हो सकती है। तो नींद को कंटिन्यू रखें। रोजाना 6 से 7 घंटे जो नींद है वो जरूर सोना है। अगली जो तरीका है वो ये है कि हम बिस्तर से सर को ऊंचा रखें। हम जो तकिया इस्तेमाल करते हैं वो थोड़ा सा मोटा हो। उससे ये होगा कि हमारा सर ऊपर रहेगा तो हम सांस खुली ले सकेंगे, तो इससे भी खर्राटों का न आना एक बेहतरीन वजह है। खर्राटे इंशाल्लाह फिर नहीं आएंगे। उसके अलावा जो लोग स्मोकिंग करते हैं, सिगरेट नोशी करते हैं, उनके खर्राटे दिन ब दिन बढ़ते जाते हैं। सिगरेट नोशी बुनियादी वजह भी है खर्राटों की आने में। तो वो सिगरेट नोशी को खत्म कर दे, सिगरेट नोशी को छोड़ दे, इंशाल्लाह इससे भी खर्राटे जो है वो इंशाल्लाह मुस्तकिल तौर पर खत्म होंगे। उसके अलावा आप अपने फिजिकल वेट, जिस्मानी वजन जो है उसको कंट्रोल करें, वजन को न बढ़ने दें, इससे भी इंशाल्लाह खर्राटे कंट्रोल हो जाएंगे। पानी की मुनासिब मिकदार इस्तेमाल करें। पानी की कमी भी खर्राटे के बुनियादी सबब बनती है, तो पानी की मिकदार मुनासिब रखें। मतलब अगर गर्मी है तो कम से कम 18 से 20 गिलास, और अगर सर्दी है तो कम से कम 10 से 12 गिलास हमें रोजाना चाहिए होता है। तो इतनी पानी पे इंशाल्लाह फिर ये खर्राटों वाला मसला नहीं होगा। और आखिरी एक है, अगर आप पुदीने का तेल इस्तेमाल तैयार करें। अगर आप बाजार में मिल जाता है, अगर आप खुद तैयार करना चाहें तो हरा पुदीना लें, फ्रेश पुदीना लें, कैस्टर ऑयल लें, उसमें हल्की आंच पे थोड़ा सा पका लें। जब वो पुदीना जल जाए उसको छान लें, यही पुदीने का ऑयल है। तो वो आपके नाक के नीचे दोनों साइड पे लगा लें। उससे ये होगा कि नाक खुल जाएगा, तो आपको सांस लेने में दुश्वारी नहीं होगी और आपके खर्राटे नहीं होंगे। ये कुछ नेचुरल तरीके थे, कुछ होम रेमेडीज थे जिसको आप अपना के खर्राटों से मुस्तकिल मुस्तकिल बुनियाद पर छुटकारा हासिल कर सकते हैं। लेकिन अगर इसके अलावा अगर आपके नाक के साख में या आपकी हलक में या आपके मुंह के साख में कुछ मसला है, तो पहले उसको ईएनटी के डॉक्टर से चेकअप करवाएं, उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट करें, उसके बाद आप फिर इस चीज़ पे आए। इंशाल्लाह दोबारा फिर किसी दूसरी वीडियो के साथ फिर हाजिर होंगे। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।